I'm Joseph Kadir and you're watching Joseph Educate. Please subscribe my channel and press the bell icon so you can receive all the notifications of new videos. Thank you very much. Aaj ke hum apne topic ki taraf chalte hain. Aaj chemistry 9th ka dusra lecture hai. Chemistry Punjab textbook board. Isme first of all hum janenge importance of chemistry. After that we will discuss branches of chemistry. Hamari rozmarra zindagi mein jab hum apne ird gird nazar daudate hain to hame bahut sare aise processes nazar aate hain. ایسی چینجز نظر آتی ہیں ایسے کیمیکل ریاکشنز نظر آتے ہیں جو کہ کیمسٹری سے ریلیٹڈ اٹس آل اباؤٹ کیمسٹری سمپل ایگزامپلز آر جب ہم پلانٹس کو آبزرو کرتے ہیں دیئر لیوز چینج کلر کوکنگ آف فوڈ گیٹنگ آر سیلف کلین یہ ساری ایگزامپلز ہیں کیمسٹری کی کیمسٹری ایک پریکٹیکل نالج ہے اس کو اپنے چاروں طرف آپ دیکھ سکتے ہیں آبزرو کر سکتے ہیں اسٹوڈینٹس جب ہم کسی بھی شخص کو دیکھتے ہیں کسی بھی انسان کو دیکھتے ہیں تو اس کا کلر دوسرے انسان کے کلر سے ڈفرینٹ ہو سکتا ہے اس کی آنکھوں کا کلر دوسرے انسان کی آنکھوں کے کلر سے ڈفرینٹ ہو سکتا ہے اس کے بالوں کا کلر ڈفرینٹ ہو سکتا ہے یہ سب کچھ کیمسٹری کی وجہ سے کیونکہ دا کلر آف اسکن دا کلر آف آئیز از ڈیو ٹو دا پریزنس آف ڈفرنٹ ٹرانزیشن ایلیمنٹس اور ٹرانزیشن میٹلز اٹس آل اباؤٹ کیمسٹری جب ہم اپنے ارد گرد نظر دوڑاتے ہیں پینٹس پلاسٹکس کیمیکلز ڈیٹرجنٹس پیسٹ سوپ ایون دا کلر آف آر شوز ہمارے کپڑوں کا رنگ جہاں تک آپ کی نظر جائے گی جس میٹیریل کو آپ دیکھ لیں ہر ایک میں کیمسٹری انوالو کیمسٹری ہماری زندگی میں بہت ہی اہم ہے بہت ساری چینجز جو کیمسٹری کی وجہ سے آتی ہیں وہ ہم کیمسٹری کی وجہ سے ہی جان پائے ہیں کہ وہ آتی ویورز آج ہم برانچز آف کیمسٹری کو سٹڈی کریں گے میجر برانچز جو ہیں فائیو ہیں کیمسٹری اور بھی برانچز ہیں ان آٹھ کے علاوہ تھیوریٹیکل کیمسٹری ہے تھرمو کیمسٹری ہے لیکن یہاں پہ ہم ان آٹھ کے بارے میں آج جاننے کی کوشش کریں گے اس میں ڈیفینیشنز سکوپ امپورٹنس اینڈ اپلیکیشن سو فرسٹ برانچ آف کیمسٹری از فزیکل کیمسٹری اٹ از دا برانچ آف کیمسٹری دیٹ از ریلیٹڈ وتھ فزکس اس برانچ کو کلاسیکل فزکس کا نام بھی دیا جاتا ہے بیسیکلی پراپرٹیز آر آف ٹو ٹائپس نمبر ون فزیکل پراپرٹیز اینڈ نمبر ٹو کیمیکل پراپرٹیز جب ہم فزیکل پراپرٹیز اور کیمیکل پراپرٹیز کو علیحدہ علیحدہ ڈسکس کرتے ہیں تو فزیکل فینومینا جتنا بھی ہے جو فزکس ریلیٹڈ فینومیناز ہیں ان کو ہم فزیکل کیمسٹری میں پڑھتے ہیں دس برانچ آف کیمسٹری از ڈیفائنڈ ایز دا برانچ آف کیمسٹری وچ ڈیلز ود دا ریلیشن شپ بٹوین کمپوزیشن اینڈ فزیکل پراپرٹیز آف میٹر الانگ ود دا چینجز ان دیم یہاں پہ جو چینجز ہو رہی ہیں وہ کیمیکل چینجز نہیں ہیں بلکہ فزیکل چینجز ہیں سو دس برانچ آف کیمسٹری ہیلپ اس ٹو انڈرسٹینڈ structure of atom, formation of molecules, behavior of gases, liquids and solids, effect of temperature and radiation on matter. Structure of atom, کتنے protons ہیں کیونکہ یہ particle base پہ ہم اس کو study کرتے ہیں تو particle base پہ ہم اس کی structure کو جب دیکھتے ہیں کہ being a particle یہ کن سب particles سے مل کر بنا ہوا ہے and we know about the three basic particles proton, neutron and electron. Structure of molecule. How we can study the structure of molecule? Structure of molecule میں بہت ساری properties ہیں جن کو ہم پڑھتے ہیں. For example, trigonal planar, boron trifluoride. اس میں bond pair تین ہیں. Lone pair کوئی نہیں ہے. اور electron domains تین. So bond angle is 120. یہ structure دکھائی گئی ہے. Another example for the structure of molecule is bent or angular. Sulfur dioxide. Bond pairs دو ہیں. Lone pair ایک ہے. Electron domain تین ہے. Bond angle جو ہے 120 کا ہے. یہ سارا کا سارا ہم فزیکل کیمسٹری میں پڑھتے ہیں نیکسٹ ہم پڑھیں گے ٹرانزیشن کے بارے میں بیہیویئر آف سالڈ لکوڈ اور گیسز کو ہم پارٹیکل تھیوری کے بیس کے اوپر کیسے ایکسپلین کر سکتے ہیں اس میں مینلی جو چیز کلاس 6, 7, 8 سے پڑھتے آ رہے ہیں کہ سالڈ جو ہے ان کی پراپرٹیز کیا ہیں لکوڈ کی پراپرٹیز کیا ہیں گیس کی پراپرٹیز کیا ہیں سالڈ جو ہے وہ ڈیفینیٹ شیپ رکھتا ہے لکوڈ نو ڈیفینیٹ شیپ گیس نو ڈیفینیٹ شیپ نو ڈیفینیٹ والیوم سالڈز یس دے ہیو ڈیفینیٹ والیوم لکوڈز یس دے ہیو ڈیفینیٹ والیوم But with respect to gas, gases have lot of space between their particles. So that's why they don't have a fixed volume. Study. Between solid and liquid, ek hi farak hai. Ke solid ke particle arrange hote hain, liquid ke particle arrange nahi hote. Now, transition means change. Change in state. The next branch of chemistry is organic chemistry. Organic chemistry can be defined as, it is the study of covalent compounds. Covalent compounds means, wo compounds jis mein covalent bond paya jata hai. Covalent bond jo hai, ye non-metal aur non-metal ke darmiyan mein paya jata hai. It is the study of covalent compounds of carbon. Especially, isme hum study karte hain hydrocarbons ko. And its derivatives. Aur wo sare ke sare compounds jo hydrocarbons se derive kiye jate hain. Wo uske derivatives kehlate hain.
This branch of chemistry helps us to understand, number one, structure and properties of naturally occurring as well as synthesized organic compounds. यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताऊंगा कि वर्ड ऑर्गेनिक जो है इसका मतलब ही नेचुरली अकरिंग है, क्योंकि बेसिकली ये वर्ड 1800 के अंदर फर्स्ट टाइम को यूज किया गया था। उसके बाद सिंथेसाइज्ड, सिंथेसाइज का मतलब जो तैयार किए गए हैं, जो मैन मेड है, जो खुद तैयार किए गए हैं, जो नेचुरली अकर नहीं करते। नेक्स्ट स्कोप ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इट हैज अ वाइड रेंज ऑफ स्कोप बट थ्री आर मेंशनड हियर, पेट्रोलियम, पेट्रोकेमिकल्स एंड फार्मास्यूटिकल्स। पेट्रोकेमिकल्स एंड पेट्रोलियम आर रिलेटेड। पेट्रोलियम वो स्टिकी ग्रीनिश लिक्विड जो कि अर्थ क्रस्ट से निकाला जाता है, उसको हम पेट्रोलियम कहते हैं। इसके आगे फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन की जाती है और इसके फ्रैक्शंस को अलग अलग किया जाता है। पेट्रोकेमिकल्स बहुत सारे ऐसे फ्रैक्शंस जो केमिकल्स के तौर पर इस्तेमाल होते हैं उनको हम पेट्रोकेमिकल्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल एथेन, एथाइन, मिथेन, सो दीज आर पेट्रोकेमिकल्स। फार्मास्यूटिकल जितने भी फार्मा इंडस्ट्री है उसको हम इसमें स्टडी करते हैं। पिक्टोरियल शेप में पेट्रोल, डीजल, मोबाइल ऑयल, केरोसिन ऑयल एंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स। कंपाउंड्स व्हिच कंसिस्ट ऑफ हाइड्रोजन एंड कार्बन आर कॉल्ड हाइड्रोकार्बन। एंड मेथेन, पेंटेन, ब्यूटाइन, दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ हाइड्रोकार्बन। डेरिवेटिव्स ऑफ हाइड्रोकार्बन्स, कंपाउंड्स व्हिच कंसिस्ट ऑफ हाइड्रोजन, कार्बन एंड अदर एलिमेंट लाइक ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। यानी हाइड्रोजन और कार्बन के अलावा कोई एक और एलिमेंट अगर उसमें पाया जाए, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कोई और भी हो सकता है एलिमेंट जो इसके साथ हो, तो इसमें एक डेरिवेटिव की एग्जांपल मैंने यहाँ पे दी है। फॉर एग्जांपल मीथेन गैस, एंड फ्रॉम मीथेन गैस वी डिराइव मेथेनॉल। जब भी इसमें एक ऑक्सीजन का इजाफा हो जाता है, तीन किस्म के एलिमेंट्स हैं जो मेथेनॉल को बना रहे हैं। द नेक्स्ट ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री इज इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री मीन्स दैट इज नॉट ऑर्गेनिक। दिस ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री डील्स विद द स्टडी ऑफ ऑल एलिमेंट्स एंड देयर कंपाउंड्स। एक नया वर्ड यहाँ पे आ रहा है, एक्सेप्शन। एक्सेप्शन जो है केमिस्ट्री के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टर्म है। एक्सेप्शन को इस लेक्चर के एंड के ऊपर थोड़ा सा मैं और एलेबोरेट आपके लिए करूंगा। यहाँ पे जो एक्सेप्शन है उसका मतलब है एक्सेप्ट दोज ऑफ कंपाउंड्स ऑफ हाइड्रोकार्बन एंड देयर डेरिवेटिव्स। इसके अलावा जितने भी कंपाउंड्स हैं उनको हम किसमें स्टडी करते हैं, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। अब इसका स्कोप या एप्लीकेशन की जब हम बात करते हैं, ग्लास, सीमेंट, सिरामिक्स एंड मेटलर्जी, ये इनऑर्गेनिक इंडस्ट्री जो है इसकी बात यहाँ पे हो रही है। इनऑर्गेनिक इंडस्ट्री जो है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री। ग्लास हमारे घरों में आमतौर पर इस्तेमाल होता है, विंडो पैन्स के तौर पर इस्तेमाल होता है, इससे हम बर्तन बनाते हैं, एक बाइंडर के तौर पर इस्तेमाल होता है। आप देखते हैं जब भी कंस्ट्रक्शन होती है तो ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन जो ब्रिक्स को, ईंटों को बाइंड करने के लिए एक मटेरियल, एक एडहेसिव के तौर पर इस्तेमाल होता है, इसको हम सीमेंट कहते हैं। एडहेसिव एक ऐसे कंपाउंड को कहते हैं जो अपने आप को दूसरे कंपाउंड्स के साथ इस तरह बाउंड कर ले कि वो दोनों को चिपका दे, इसको हम एक एडहेसिव कहते हैं। वेरी हार्ड मटेरियल। सिरेमिक्स जो है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री एंड ओल्डेस्ट इंडस्ट्री। मेटलर्जी, इट इज अ प्रोसेस इन विच वी स्टडी अबाउट द ओर्स, मेटल्स एंड देयर प्रॉपर्टीज, एंड द प्रोसेस इन विच वी सेपरेट मेटल्स फ्रॉम देयर ओर्स इज कॉल्ड मेटलर्जी। एक ऐसा प्रोसेस जिसमें हम मेटल्स को उनकी ओर से अलग करते हैं, इसको हम मेटलर्जी का नाम देते हैं। द नेक्स्ट ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री इज बायोकेमिस्ट्री। बायोकेमिस्ट्री एज द नेम इज शोइंग, बायोस, द बायोस मीन्स लिविंग। द रिएक्शंस विच आर टेकिंग प्लेस इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर रिलेटेड टू द बायोकेमिस्ट्री। Definition, it can be defined as the branch of chemistry in which we study the structure, composition and chemical reactions taking place in living organisms. ये एक lab science है। Lab science का मतलब ऐसी science जो practical base, structure को, composition को और इसके chemical reactions जितने भी, जैसे कि photosynthesis है, respiration है, इसके अलावा अगर हम drugs इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके human body के ऊपर क्या असरात हो सकते हैं, इन सब को हम study करते हैं biochemistry के अंदर। Biochemistry का scope या जो इम्पोर्टेंस है वो मेडिसिन में है, फूड साइंस एंड एग्रीकल्चर। मेडिसिन फूड साइंस है, यानी इसमें जितनी भी प्रिजर्वेशन ऑफ फूड है और फूड को कैसे हेल्दी बनाया जा सकता है, बैलेंस डाइट है, उसको हम कैसे समझ सकते, ये फूड साइंसेस में आता है। एग्रीकल्चर के अंदर बहुत सारे इस्तेमाल आते हैं बायोकेमिस्ट्री के। एग्रीकल्चर जो है उसमें बायोकेमिस्ट्री का कैसे हम इससे फायदा हासिल कर सकते हैं, जो बहुत डिफरेंट प्रोसेसेस जो कि प्लांट्स के अंदर हो रहे हैं उनको कैसे समझ सकते हैं, ये सारा कुछ हम बायोकेमिस्ट्री में स्टडी करते हैं। इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, वी आर लिविंग इन द एरा ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड दिस ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री डील्स विद द मैन्युफैक्चरिंग
of chemical compounds. Chemical compounds बहुत सारे हैं जिसमें हम हमारे पास जितने भी mineral acids हैं इनकी preparation को industrial scale के ऊपर study. इसके बाद और basically industrial chemistry को जब हम पढ़ते हैं तो इसमें जितने भी raw materials हैं oxygen, chlorine, ammonia, caustic soda, nitric acid, sulfuric acid, hydrochloric acid, etc. ये सारे के सारे जो हैं raw materials के तौर पर इस्तेमाल होते हैं. These reactions provide raw materials for many other industries. ऑक्सीजन को इंडस्ट्रियल स्केल पर कैसे प्रिपेयर किया जा सकता है, क्लोरीन को कैसे प्रिपेयर किया जाता है, अमोनिया को कैसे प्रिपेयर किया जाता है, सल्फ्यूरिक एसिड को कैसे प्रिपेयर किया जाता है. सल्फ्यूरिक एसिड जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल केमिकल है. सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल इन सब से ज्यादा है. सल्फ्यूरिक एसिड इज कॉल्ड द किंग ऑफ केमिकल्स. व्यूअर्स एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव यहाँ पे मैं बात बताना चाहूंगा कि सल्फ्यूरिक एसिड इज कॉल्ड द किंग ऑफ केमिकल्स बिकॉज इट इज यूज इन एवरी इंडस्ट्री. यहाँ तक कि अगर आपने सल्फ्यूरिक एसिड को भी प्रिपेयर करना है तब भी आपको सल्फ्यूरिक एसिड की जरूरत है. आपके इर्द गिर्द जितनी चीजें आपको नजर आ रही हैं इसमें पेंट्स हैं, फाइबर्स हैं, कॉटन प्रोसेसिंग, लेदर प्रोसेसिंग, प्लास्टिक्स जो अपने कपड़े पहने हुए हैं, इसके अलावा जो ऐनक आपने लगाई हुई है, हर एक चीज जो भी आपके टच में है जिसको आप रोजाना इस्तेमाल करते हैं उन सब में कहीं ना कहीं सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल हुआ है. ये इतना इंपॉर्टेंट केमिकल है. एक और बात यहाँ पे बताना चाहूंगा कि अगर आप ये देखना चाहते हैं कि किसी भी मुल्क की जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है वो कितनी है तो आपको उसकी इंडस्ट्री की ग्रोथ को काउंट करने की जरूरत नहीं है. माहिरीन कहते हैं आपको सिर्फ ये जानना है कि कितना सल्फ्यूरिक एसिड इस्तेमाल हो रहा है. अगर इस साल सल्फ्यूरिक एसिड जो था जितना इस्तेमाल हुआ अगले साल उससे डेढ़ गुना ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है तो इसका मतलब आपकी इंडस्ट्री डेढ़ गुना ग्रो कर गई. न्यूक्लियर केमिस्ट्री एज द नेम इज शोइंग इट इज रिलेटेड टू न्यूक्लियस. न्यूक्लियस द सेंट्रल पार्ट ऑफ एन एटम. इसमें हम जितने भी न्यूक्लियाई हैं उनके बारे में, उनकी प्रॉपर्टीज, एक नेचुरल फिनोमेना दैट इज कॉल्ड रेडियो एक्टिविटी. न्यूक्लियर प्रोसेसेस हैं किसके अंदर, रेडियो एक्टिव एलिमेंट. रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स क्या है, ये तमाम के तमाम वो एलिमेंट्स हैं जिनमें नेचुरल रेडियो एक्टिविटी का फिनोमेना हो. रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स तीन तरह की रेडिएशंस इनके अंदर से खारिज होती हैं, अल्फा, बीटा एंड गैमा रेज. न्यूक्लियर केमिस्ट्री जो है किस तरह से हमारी मददगार है, किस तरह से हमारे लिए ये मुफीद साबित हो रही है. एटॉमिक एनर्जी यूज इन आवर डेली लाइफ. जितनी भी एटॉमिक एनर्जी से हम फैसिलिटीज हासिल कर सकते हैं, जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है. केमिकल इफेक्ट रिजल्टिंग फ्रॉम द एब्जॉर्प्शन ऑफ रेडिएशंस विद इन एनिमल्स, प्लांट्स एंड अदर मटेरियल. इसकी स्टडी भी हम न्यूक्लियर केमिस्ट्री के अंदर पढ़ते हैं. इसी ब्रांच को हम फिजिक्स के अंदर भी स्टडी करते हैं. फिजिक्स में यही ब्रांच जो है वो न्यूक्लियर फिजिक्स के नाम से हम स्टडी करते हैं. इसमें से निकलने वाली रेडिएशंस जो है खतरनाक. अगर कभी आप हॉस्पिटल गए हैं और आपने एक्सरे या इसके अलावा एमआरआई करवाई होगी तो वहां पे एक साइन बना होता है, फैन की तरह का साइन होता है जिसके तीन वो फैन साइडों को बने होते हैं. बिल्कुल ऐसे ही है जैसे वाईफाई के सिग्नल बाहर की तरफ निकल रहे हैं, ऐसे तीन जो फैन है वो बने होते हैं. और इसका मतलब है कि ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स का इस्तेमाल यहाँ पे किया जा रहा है, ये यहाँ पे रेडियो एक्टिव रेज जो है उनका एमिशन हो रहा है. बिकॉज एक्सरेज ये बॉडी के लिए खतरनाक होती हैं, बॉडी पर बहुत बुरे असरात छोड़ती हैं. न्यूक्लियाई से रिलेटेड ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री है. 1946 में हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर एटॉमिक बॉम्ब जो थे वो गिराए गए थे. दैट इज द इफेक्ट ऑफ दीज रेडिएशंस ऑन ह्यूमन बॉडी एंड एज वेल एज ऑन प्लांट्स. द जनरेशन ऑफ द न्यूक्लियर पावर थ्रू न्यूक्लियर रिएक्टर्स. प्रिजर्वेशन ऑफ फूड. फूड को जो रेडिएशंस के अंदर से गुजारा जाता है तो उनके अंदर जितने मौजूद जर्म्स होते हैं या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो किल हो जाते हैं और आफ्टर दैट उनकी कैनिंग की जाती है. Environmental chemistry. It is related to the environment. It is the branch of chemistry in which we study about composition of environment, effect of human activities on the environment. अब यहाँ पे जितने भी components हैं environment के, for example atmosphere की जब हम composition को पढ़ते हैं तो atmosphere के अंदर 78% nitrogen, 21% oxygen and बाकी जो composition है वो दूसरी गैसेस. एयर पोल्यूशन इज स्टडीड अंडर एनवायरमेंटल केमिस्ट्री. इफेक्ट्स ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज. आज हम इंडस्ट्रियलाइजेशन के दौर में रह रहे हैं और जितनी भी इंडस्ट्री है उसकी वजह से बहुत से टॉक्सिक केमिकल्स भी प्रोड्यूस होते हैं. इफेक्ट ऑफ दीज टॉक्सिक केमिकल्स, आइदर दे आर गैसेज, आइदर दीज केमिकल्स आर सॉलिड्स और आइदर दीज आर लिक्विड्स. इट इज रिलेटेड टू द बायोलॉजी, जियोलॉजी, सॉइल एंड वॉटर. The last branch of chemistry in your syllabus is analytical chemistry. The name analytical ये derive किया गया analysis कि जितनी भी chemistry जो analysis base है that is called analytical chemistry. और analysis के लिए खुदा ने हमें पांच senses दी. Sense of sight, sense of touch,
sense of smell, sense of taste, and sense of hearing. But surely, in chemistry, we do not taste every chemical. Lab precautions में भी ये बताते हैं आपको कि हर chemical को आपको taste नहीं करना है और हर chemical को आप smell भी नहीं कर सकते. तो जब ऐसी situation हो तो फिर हम man-made instruments जो हैं उनका इस्तेमाल करते हैं. It can be defined that this is a branch of chemistry that deals with separation and analysis of sample. Here sample mean the quantity of substance that is under analysis is called sample. Sample can be sample of water, sample of soil, sample of air, sample of any other substance, sample of any other chemical which is under observation, under analysis, it is called sample. A specific word is used here, analyte, for that. To identify its components, kis mein kaun-kaun se components hain, isko hum study karte hain analytical chemistry. Chemical analysis kya hai? Chemical analysis, it is a study of the chemical composition and structure of a substance. There are two types of analysis, qualitative analysis and quantitative analysis. Qualitative, quality se derive kiya gaya hai. Quantitative, quantity se derive kiya gaya. Quantity ko hamesha hum numbers mein likhte hain. Aur quality ko hum ye kehte hain ki ye achhi hai, ye buri hai, ye behtar hai, ye choti hai, ye badi hai. Quality ko is tarah se zahir karte hain. Jab hum quantity ki baat karte hain, hum kehte hain 5 kg sugar, 5 milligrams of NaCl. थोड़ा सा मजीद हम समझेंगे क्वांटिटेटिव एनालिसिस और क्वालिटेटिव एनालिसिस. इनको सेपरेटली हम कुछ यूं समझ सकते हैं. क्वांटिटेटिव एनालिसिस इज द मेजरमेंट ऑफ द क्वांटिटीज ऑफ अ पर्टिकुलर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट इन द सब्सटेंस. क्वालिटेटिव एनालिसिस डिटरमाइंस द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ अ पर्टिकुलर कंपाउंड बट नॉट द मास ऑफ द कॉन्सेंट्रेशन. जो क्वांटिटेटिव एनालिसिस है सिर्फ वो क्वांटिटी को मेजर करता है. इसको एक सिंपल एग्जांपल से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा. अगर हम ये कहें असद इज हैवियर देन जुनेद. नाउ हैवियर मीन कि भारी है. अब इस स्टेटमेंट पे जब हम गौर करते हैं कि असद जुनेद से भारी है, ये एक क्वालिटी है. और जब इस तरह का एनालिसिस करते हैं इसमें हम नंबर्स को शो नहीं करते, हम कहते हैं ये क्वालिटेटिव एनालिसिस है. बट व्हेनेवर वी डिस्कस अबाउट द क्वांटिटेटिव एनालिसिस, क्वांटिटेटिव एनालिसिस मेजरमेंट ऑफ क्वांटिटी, अब हम देखेंगे कि कितना भारी है. फॉर एग्जाम्पल जो असद का वेट है दैट इज 60 kg, जुनेद का वेट है 45 kg. द डिफरेंस बिटवीन द मैसेज ऑफ बोथ असद एंड जुनेद इज 15 kg. नाउ हमारे पास एक क्वांटिटी आ गई है जो कि डिफरेंस है दोनों के मैसेज. नाउ एट द एंड टिप ऑफ द टॉपिक एक्सेप्शन. केमिस्ट्री के अंदर एक्सेप्शंस बहुत सारी आपको, जैसे जैसे आप केमिस्ट्री को पढ़ते जाएंगे, अभी आपका पहला साल है, इसी साल में 9th क्लास की जो बुक है उसमें दो एक्सेप्शन आपकी ब्रांचेस ऑफ केमिस्ट्री के अंदर डिस्कस हुई हैं, जिसमें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर इस एक्सेप्शन को डिस्कस किया गया. एक्सेप्शन क्या है? समथिंग दैट इज नॉट इंक्लूडेड. ये रूल हो सकता है, ये ग्रुप हो सकता है, एक लिस्ट हो सकती है जो कि दिए गए रूल के मुताबिक, दिए गए एक ट्रेंड के मुताबिक बिहेव ना करे, एक्सपेक्टेड वे में बिहेव ना करे, दैट इज कॉल्ड एक्सेप्शन. ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एक्सेप्शन क्या है? स्टडी ऑफ कंपाउंड्स ऑफ कार्बन एक्सेप्ट ऑक्साइड्स ऑफ कार्बन, कार्बोनेट्स एंड बाइकार्बोनेट्स, यानी कार्बोनेट्स, बाइकार्बोनेट्स और कार्बन के ऑक्साइड्स के अलावा बाकी सारे जो कार्बन के कंपाउंड्स हैं जिनमें कोवलेंट बॉन्ड पाया जाता है उनको हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर स्टडी करते हैं. इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री देयर इज Another exception given, study of all compounds except hydrocarbons and their derivatives. सारे के सारे compounds को हम study करते हैं, लेकिन किन compounds को हम study नहीं करते under inorganic chemistry, hydrocarbons and their derivatives. Thank you for watching. Stay blessed, stay home.